दोस्तों, हाल ही में कांग्रेस के नेता राहुल गांधी के लोकसभा चुनाव में लगी लॉटरी ने राहुल गांधी के दिन ही बदल दिए हैं। जी हां दोस्तों, 99 सीटों से जीतने के बाद राहुल गांधी के पांव तो धरती पर ही नहीं टिक पा रहे हैं। ऐसे में राहुल गांधी ने संसद में कहा है कि विपक्षी नेता एक औजार है, यानी कि हर एक भारतवासी के लिए मजबूत लोकतांत्रिक औजार है विपक्षी नेता। साथ ही साथ राहुल गांधी यह भी कह रहे हैं कि आम जनता को अपने अधिकारों की लड़ाई खुद लड़नी चाहिए। ऐसे में उस आम जनता अर्थात महिलाओं का क्या, जो अपने 8,500 रुपए महीने को पाने के लिए लड़ाई लड़ रही हैं और राहुल गांधी के कांग्रेस कार्यालय के चक्कर काट रही हैं। ये 8,500 रुपए महीने की स्कीम वो स्कीम है जो राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव से पहले महिलाओं को देने का वायदा किया था और आज तक भी नहीं दिए।